पहली उम्मत इस उम्मत पे तो रब ने कर्म ही बहुत कर रखे हैं ये पहली उम्मतों की बात है कि गुनहगार बंदा कोई नेक नकमल नहीं कभी नमाज नहीं पढ़ी कभी कुरान नहीं जो उनके पास थी किताब वो नहीं पढ़ी कोई भी नेक नकमल नहीं किया गुना पे गुना गुना पे गुना नाफरमानी पे नाफरमानी तो क्या हुआ आज जैसे हमारे हालात हैं हर चीज हमारे ऊपर तंग हो गई है ये मैं नहीं कहूँगा कि आजाब है लेकिन ये आजाब की एक छोटी सी सूरत है जो हमारे ऊपर इस वक्त आ चुकी है वहां पर भी ऐसे हुआ कि बारिश आना बंद हो गई खेत सूख गए अनाज जितना था सारा खत्म हो गया पानी कोई नहीं था तो बंदे बड़े परेशान हुए और हजरत मूसा सलाम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज करने लगे कह रब के कलीम लात बड़े ख़राब हो गए हैं काहत आ गए हैं पानी खुश्क हो गया है, जानवरों का दूध खुश्क हो गया खाने के लिए कुछ नहीं है जानवर मर रहे हैं हमारे अपने खाने के लिए कुछ नहीं है तो है रब के कलीम आप रब तला से हम कलाम होते हैं आप सिफारिश फरमाइए कि रब तला हमारे ऊपर नजर करम फरमाए तो हजरत मोह व सलाम आपने उन सब को इकट्ठा किया और एक खुले मैदान में ले गए फुल बड़ा मैदान कि वहाँ पर चल के तोबा की नमाज़ भी पढ़ेंगे उसके बाद दुआ करेंगे वैसे हुआ बिल्कुल आपने सब को वहाँ पर इकट्ठा किया नमाज पढ़ी उसके बाद आपने हाथ उठाए दुआ के लिए जब हाथ उठाए तो रब का नबी है क़लीम कलीमुल्ला है नबी की कोई भी दुआ रद्द नहीं होती तो आपने हाथ के लिए दुआ के लिए हाथ उठाए तो आवाज़ आई क्या मौसा मैं कैसे तेरी दुआ कबूल कर लूँ? तेरे इस पूरे मजमे में ना एक ऐसा बंदा है जिसने आज तक मुझे एक भी सजदा नहीं किया कोई भी ऐसा गुनाह नहीं जो उसने छोड़ा हो मुझसे मुझसे ताल्लुक है वो बंदा कभी मेरे दर पे नहीं आया मुझसे बहुत दूर जा चुका है जब तक वो बंदा इस मजमे में इस दुआ में शामिल रहेगा दुआ मकबूलियत के दर्जात को नहीं पहुँचेगी, लिहाजा मूसा उस बंदे को निकाल इस मजमे से बाहर फिर तेरी दुआ कबूल होगी उसकी वजह से इनके ऊपर कहत आया एक बंदे की नमाज ना पढ़ने की वजह से पूरी कौम पर कहत आया यहाँ पर तो हजरत जी हर घर में बेनमाजी मौजूद है यहाँ पर तो हज़रत जी सुबह भी होती है मोबाइल देख के और रात भी होती है मोबाइल देख के यहाँ पर तो हज़रत जी नमाज़ का नाम ही कोई नहीं है वहाँ पर एक बेनमाज़ी था और सब पे अजाब आया यहाँ पर तो हजरत जी घर भड़े पड़े हैं कोई पता नहीं है नमाज होती भी क्या है कोई तो बंदा ऐसा होता है सारी ज़िंदगी गुजर जाती है मस्जिद का रुख ही नहीं करते एक बंदे का अजाब इतना था और जहाँ पर सारे बेनमाजी हों वहाँ पर क्या हाल होगा ये तो उनका करम है उनका मुंह है जिस वजह से रब तला हमें दे रहा है वगर ना हमारे अमाल नहीं है कि हमें कुछ मिले हमारे अमाल नहीं है कि रब तला हमें इस तरह रिजक दे जिस तरह दे रहा है वो भाई जान ये जो हालात चल रहे हैं ये भी उसकी करम नवाजी है कि इतना तो दे रहा है बेनमाजी हर बंदा ही बेनमाज़ कोई नमाज नहीं कुछ भी नहीं तो हज़रत मूसा सलात वसलाम को हुक्म हुआ कि उस बंदे को निकाल के बाहर कर जब तक वो बंदा इस मजमे में गया दुआ कबूल नहीं होगी हज़रत मूस आल सलाम ने वैसे फ़रमाया आपने बुलंद आवाज से ऐलान किया कि इस पूरे मजमे में रब तला का नाफरमान बंदा जो भी गया वो मजमे से बाहर हो जाए उसकी वजह से इस पूरी कौम पर आजाब आया है अब सब एक दूसरे की तरफ़ देखने लग गए कि भाई कौन सा ऐसा वक्त है जिसकी वजह से पूरी कौम पर आजाब आया है उसने कौन सा ऐसा गुनाह कर डाला अब सब एक दूसरे की तरफ़ देख रहे दूसरा ऐलान हुआ तीसरा ऐलान हुआ हती कि हज़रत मूसी सलातद मरतबा लान फरमाया कोई बंदा बाहर नहीं निकला जब बार बार ऐलान हुए ना आपने गु़स्से का इजहार फरमाया तो जो गुनहगार था वो समझ गया कि भाई मेरी बात हो रही है मैं ये सबसे ज़्यादा गुनहगार हूँ जब बात होती है तो हर बंदे को पता लग जाता ना कि यार मैंने ये भी गुना किया हुआ ये भी सब पता लग जाता है हमें नहीं पता लेकिन रब तला तो जानता है और वो बंदा भी जानता है जिसने गुनाह कर रखे है तो वो बंदा भी ऐसे बड़ा परेशान और बड़ा ही सोचो विचार में पड़ गया कि अब तो आ गई है, अब तो मजमे से बाहर जाना पड़ेगा नहीं जाऊंगा तो दुआ कबूल नहीं होने बड़ा परेशान था फिर उसके दिल में ख्याल आया उसने जो चद्दर पकड़ी हुई थी गले में थी जैसे भी थी उसको सर पे डाला अपने आप को छुपा लिया छुपा के ना रब रबता के हजूर सिद के दिल के साथ हाथ बांधे और माफ़ी मांगने लगा बारी तला आज बचा ले आज अगर इस कौम के सामने मैं बाहर निकलता हूँ तो रसवा हो जाऊँगा सब के सामने जाहिर हो जाऊँगा कि मेरी वजह से इस कॉम पर आजाब आया बारी ताला मुझे आज बचा ले पक्का वादा करता हूँ सच्ची तोबा करता हूँ आज के बाद कभी गुनाह करना तो दूर की बात सोचूँ भी नहीं कोई भी ऐसा अमल नहीं करूँगा जिससे तू तो नाराज़ हो जाए भारी ताला आज मुझे माफ़ फरमा दे आज मेरी बख्शिश फरमा दे आज मुझे छोड़ दे दोबारा कभी ऐसी गलती नहीं करूँगा अभी हजरत मूसा लि सलात व सलाम ऐलाना कर रहे थे कोई बंदा बाहर नहीं निकला कुछ भी नहीं हुआ कि उधर से मूसलाधार बारिश बरसना शुरू हो गई पहले था कि बारिश नहीं बरसेगी बंदा जब तक है निकला कोई नहीं लेकिन रब तला ने बारिश बरसाना शुरू कर दी तो हज़रत मूसा सलात ने फिर सवाल किया तजुब के साथ कि बारी ताला अभी तो तूने फरमाया कि बंदा जब तक बाहर नहीं निकलेगा दुआ कबूल नहीं होगी अभी तो कोई बंदा बाहर ही नहीं निकला सारे उधर ही खड़े हुए हैं तो बारिश बरसना शुरू हो गई है तो रब तला ने फरमाया कि मूसा आप उस बंदे ने मेरे से सुलह कर लिया उस बंदे ने सलाह कर लिया मेरे साथ मैंने उसके सारे गुनाह माफ़ कर दिए उसको मैंने कबूल कर लिया तो हज़रत मूसा ललात ने अर्ज की बारी तला जिसने तेरे साथ सुलह की है तेरा दोस्त बन गया ज़रा उसका दीदार तो करवा कि वो कौन सा ऐसा बंदा है जिसकी दुआ एक लम्हे में कबूल हो गई ज़रा उसकी जियारत तो करवा तो रब तला ने फरमाया मूसा नहीं ज़्यारत नहीं करवा सकता मैं हज़रत मूसा मूसत सलाम ने अर्ज की बारी ताला क्यों नहीं मैं तो तेरा कलीम हूँ मैं तेरा दोस्त हूँ मुझे तो ज्यारत करवा दे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ए एमूसा अगर मैं चाहता तो मैं कह सकता था कि फलां बिन फुलँ गुनहगार उसको निकाल बाहर खड़ा कर मैं तो सबको जानता हूँ मैं कहता कि इसको उठा के बाहर फेंक किस की वजह से सारा अजाब आया है तो आपने वैसे ही करना था लेकिन मैंने उस वक्त उसका नाम नहीं लिया मैंने कहा पूरे मजमे में ऐलान करो तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाएगा कि ए एमूसा जब तक उसकी मेरे साथ सुलह नहीं हुई थी वो मेरा दोस्त नहीं था मैंने तो तब उसके ऐब जाहिर नहीं किए अब तो वो मेरा दोस्त बन गया अब कैसे तेरे सामने जाहिर कर दो कि वो गुनाहगार बंदा ये था तो भाईजान भाईजन अगर रब तला पहली उम्मतों के ऊपर इस तरह करम नवाज़ें फरमा सकता है तो यार हम तो उसके हबीब की उम्मत में से हैं अगर हम उसकी बारगाह में आ जाएँ और सर झुका लें और माफ़ी मांग लें तो क्या वो हमारे ऊपर करम नहीं फरमाएगा हमारी बेवफाई पर भी वो इतना प्यार करते हैं अगर हम बावफा होते तो क्या होते सुबह से शाम तक हर हुक्म की नाफरमानी है सुबह से शाम तक नमाजी कोई कोई है और बेनमाजी हर कोई है लेकिन रब तला फिर भी बराबर बराबर सब कुछ दे रहा है कभी उसने ये तो नहीं फरमाया कि बंदे तूने आज नमाज नहीं पढ़ी तो आज नहीं मिलना तुझे कुछ वो तो बराबर दे रहा है उधर से जो तो वफाएँ पूरी पूरी आ रही हैं लेकिन हमारी तरफ से बेवफाइयाँ हैं